बर्तमान अनुगुल जिलार बरपाड़ ब्लॉक कुर्डुल गाँव में अच्छी जोटि कि बहुत बढ़िया कुकुड़ा चाष कराई केज सिस्टम कुकुड़ा चाष कराई या गाँव जो उदयमान चाषी शिक्षित चाषी जहाँ को ये कुकुड़ा चाष कर केज सिस्टम रे अंडा दिया कुकुड़ा चाष कर जहाँकि मास को 30 ରୁ 40 हजार टଙ୍କା पर्यंत रोजगार दे पारुछि। एथिपाई एक 1200 स्क्वायर फुट घर तैयारी कराई एवं से मतलब खाद्य निजे प्रस्तुत कर मार्केट जो खाद्य किना होची से अपेक्षा बस्ता प्रति 500 टଙ୍କା कम रे मध्य खाद्य प्रस्तुत हो पार्टी जहाँ कि अधिका फायदा दे पार्टी। मु अरविंद साहू कृषिविद कृषि संपदा कार्यक्रम को आपण मानकु स्वागत। तेज आसतु ए जाना केज सिस्टम रे कुकुड़ा चाष कले 1000 कुकुड़ा 950 पर्यंत अंडा पाई पारे जहाँ कि मास को 30 ରୁ 40 हजार टଙ୍କା रोजगार दे पार जहाँ कि अल्प जगार अल्प समय अल्प खर्च आप अधिक फायदा दे पार जहाँ कि बेकारी युवक मानू एक निजुक्ति प्रदान कर ये विषय संपूर्ण तथ्य जानापी आम वीडियो को आरंभ शेष पर्यटन देखूँ। जब आम चैनल को संपदा सब्सक्राइब करना तेज एवं ही सब्सक्राइब करनी। कई कहती कुकुड़ा चाष बहुत कम लाभ अच्छी, कई कहती कुकुड़ा चाष बहुत बढ़िया लाभ अच्छी। तेणु ये कुकुड़ा चाष को केज सिस्टम करिया से अंडा को पाइपर ता छड़ा से कुकुड़ा को आम मांस हिसाब से बिक्री कर। तेणु ए अधिक लाभ रही सरकार एक योजना रही जो कि आप कुकुड़ा चाष करेंगे से सब्सिडी व्यवस्था रही जोटा कि साधारण वर्ग चाषी 40% सब्सिडी रही SC ST चाषी ये 50% पर्यंत सब्सिडी व्यवस्था रही। तेणु सरकार ये कुकुड़ा चाष को प्रोत्साहन करने प्रोत्साहन जोगे देउछंती। तेणु आम सहित अच्छा बर्तमान ये कुर्डुल ग्रामर उच्च शिक्षित चाषी युव चाषी जे कि केज सिस्टम रे अंडा दिया कुकुड़ा चाष करछंती। कृषि संपदा कार्यक्रम को आपन स्वागत करछि। नमस्कार। नमस्कार। तेणु आप देखिलु बहुत बढ़िया कुकुड़ा चाष करछंती, अंडा दिया कुकुड़ा चाष करछंती। तेणु आप मन भितर ये कुकुड़ा चाष करिया पय केमती आसिला जे आप कुकुड़ा चाष करिवे? मोर गोटे सान भाई ज्ञानेन्द्र बोली थे सी मत ये विषय जोगाजोग करते एवं ताकठू जोगाजोग नहीं मु प्राय बहुत जगह प्रैक्टिकल बुली आउ फिजिकल देखी सब केमती कौन है देखला मन टे उत्साहित है कुकुड़ा चाष करने तेणु तापर मु बीबीओ सहित जोगाजोग करी एवं बीबीओ सार अनुमति नहीं मुझे कुकुड़ा फार्म टी कर। तेणु ये जो केज सिस्टम रे आप कुकुड़ा चाष करते कुकुड़ा अच्छा? 1000 कुकुड़ा अच्छे आज्ञा। 1000 कुकुड़ा अच्छी आप प्रतिदिन अंडा केते अंडा पाउछंती? पाखापाखि गोटे दिन को 940 ରୁ 50 अंडा पलि आस। 940 ରୁ 950 अर्थात 94 ରୁ 95% अंडा पाउछंती। आउ तो साधारण कुकुड़ा माने रेगुलर अंडा दियंतिनी तथापि 94% पर्यंत अंडा पाउछंती। ये जो अंडा को पाउछंती सेति आपण ये जो स्कीम करछंती गवर्नमेंट रे स्कीम रे केते टंकार स्कीम आ एथे केते सब्सिडी व्यवस्था रही? एटा गवर्नमेंट रो स्कीम होची 7,59,000 प्रोजेक्ट कॉस्ट अछि आ एथे सब्सिडी अछि 3,03,000 टंका। 3,03,000 आगे आप सब्सिडी ऑलरेडी पाई सारे? हाँ 3 सब्सिडी पाई सारी। तेणु बर्तमान आप जो अंडा जो बहुत बढ़िया अंडा दिया होची से खाद्य दरकार होता है। तेणु खाद्य आप मार्केट रू किनुछंती ना कौन तार व्यवस्था करछंती? खाद्य मु निजे एठी प्रस्तुत करछंती आज्ञा। ये जो मेसीन आनिछंती ये मेसीन केते कॉस्ट अछि? मेसीन रो कॉस्ट दुईटा मेसीन अछि। गोटे हमर होची ग्राइंडिंग मेसीन गोटे अछि आ गोटे दाना तैयारी करिया मेसीन होची जोटा गोटे प्रथमे हमर दानाटा गुंड गुंड करिवो आ गोटे मेसीन रे दाना हिकी से बाहरिवो। तार कॉस्ट होची दुईटा को पाखापाखि 70,000 टंका। 70,000 टंका सब्सिडी जाए कि ना टोटाल कॉस्ट 70,000? टोटाल कॉस्ट हो 70,000 से सब्सिडी अच्छी 40% सब्सिडी अच्छी। तेणु से दाना प्रस्तुत कर दाना प्रस्तुत कर मार्केट अपेक्षा केते टंका कम रे मिल जाउ? देखो तो दाना मोर तो क्विंटाल प्रति रोचे 3160 टंका जेहेतु मुझे तैयारी करुँच तेणु क्विंटाल रे पाखापाखि 500 टंका कम पड़ुची मत। ताने 2600 टंका रे आपण गोटे क्विंटाल दाना प्रस्तुत हो जाउची। तेणु चाषी भाई जदि
जदि निजे दाना को प्रस्तुत करेंगे बजार किणिया अपेक्षा निजे दाना प्रस्तुत करेंगे ताले सेठी मध्य 500 टंका पर क्विंटाल प्रॉफिट माने सेव हो तेणु गोटे मासरे केते क्विंटाल दाना खाउछंती दिन को तो 2 क्विंटाल मास को 60 क्विंटाल दाना खाउछंती पाखापाखि 15,000 टंका दाना सेव हो जाउछि मासु 15,000 टंका सेव हो जाउछि ताले ई जो सेव होउछि ये मध्य प्रॉफिट ऐड होउछि तेणु आपण ए कुकुडार जो अंडा बिक्री करछंती प्लस दाना जो टंका सेव हो मिसिक्री आपण केते प्रॉफिट मासु को आसु 40 रु 50,000 टंका प्रॉफिट पळे आछि प्रति मास 40 रु 50,000 टंका प्रॉफिट आसी जाउछि आ ई केते दिन जाय कुकुडा अंडा देबे बेले आशा करछंती पाखापाखि 18 रु 20 मास अंडा देबे 18 20 मास तापरे ये कुकुडा को आपण मांस रेट रे बिक्री कर दिया तेणु बर्तमान भेटनारी डिपार्टमेंट रो गोटे स्कीम रही से स्कीम रे करंतु एवं आपण अंडा को बिक्री करी लाभ पाई परिबे ता छडा जे अंडा दवा बंद हे जिवो से तळे आपण याकु मांस हिसाब मध्ये बिक्री करि परिबे एवं बहुत फायदा पाई परिबे आ साधारणतः एथिरे विभिन्न प्रकार रोग भी लागि थाए कुकुडा मान सेति पय कोन ट्रीटमेंट करछंती ना भेटनारी डिपार्टमेंट से जोगाजोग करछंती ने भेटनारी डिपार्टमेंट से जोगाजोग करी हमर जे अछंती डॉक्टर तांको मो जोगाजोग करी 3 थर एठी डकैची से आसी कि ताको 3 थर वैक्सीनेशन करिसंती कुकुडा को कोनसे प्रकार ठंडा हला किबा कोनसे प्रकार रोग हला से देखि कि ताको सेहि दिन सर वैक्सीन दियंती मुख्यतः आमे जदी घरटा सफा न रखिबा ताल मध्य रोगर समस्या देखाई तेणु आप सफा के मु प्रति सप्ताह को थरे लेबर लगे कि सफा करूची सफा सुफा करिया से ता किछि ब्लीचिंग पाउडर पको निश्चित आज्ञा ब्लीचिंग पाउडर तापर पका होची स्मेल न होवा पई चारि पाखरे भी ब्लीचिंग पाउडर पका होची कोनोसी माने भीतर को हमरो कीटपतंग न जिया पई प्रतिदिन जदि मैला को सफा करा जाए ते कुकुडा माने डिस्टर्ब होई थांती ओ अंडा देबार क्षमता कम हो जाय थाए ता फरे 1000 कुकुडारू प्रतिदिन 650 रु 700 पर्यंत अंडा मिली थाए से 7 दिन थर जदि मैला को आम सफा करवा तापर अधिका अंडा मिली थाए जहाँकि 1000 कुकुडारू 940 रु 950 पर्यंत अंडा मिल पार तेणु जदि कुकुडा चाष कले निश्चित भाव प्रॉफिट बहुत बढ़िया प्रॉफिट अछि ये जो केजटा कराई केजटा निजे प्रस्तुत करछन्ते ना केजटा किना हेछि केजटा एठी मु निजे प्रस्तुत करिछि केवल जाली आस्तिला हमरो पंजाब मोहाली रु एठी मो मिस्त्री बाहर मिस्त्री रखै एठी मो केजटा को निजे तयार करछि आ ए केज रे पाखा केते टका खर्च हेछि केज रे पाखा बाकी किणीमाठू लेबर खर्च पर्यंत 1.5 लाख टका खर्च हेछि 1.5 लाख खर्च हेछि आपण जे कुकुडा आनछंती कोन किसम कुकुडा ये होची बीबी 300 किसम एटा ये कुकुडा कोठु आनछंती आपण ये आंध्र प्रदेश रु आनछि हां ओडिसा रे कुकुडा वैरायटी ओडिसा रे अछि यार वैरायटी किंतु भलो ब्रीड एठी ओडिसा रे मिलुनी तेणु आंध्र ब्रीडटा बहुत बढ़िया ब्रीड भल रिजल्ट आछि एतरे रोग लागियार संभावना टे कम रहिछि ना से ब्रीड रे अधिका रोग निश्चित भाव कम रहिछि कारण से वैक्सीनेशन करी सब प्राय दउचंती तेणु आप डायरेक्ट लेयर आणले ना छोट अवस्था धरी आसले एठे लेयर तांकोटो 2 मासर कुकुडा आनिथिली एठी 2 मास मो खाया को देइथिली दाना एवं 4 मास परे से अंडा गोटे गोटे दवा स्टार्ट करथिले तेणु बर्तमान ये चलो 18 मास पर्यंत अंडा तेणु चाषी भाई भल ब्रीडर जदि कुकुडा आणुछंती ताल भल प्रॉफिट पाई परिबे तेणु आपण युवा पीढ़ी को आपण कोन वार्ता देबे ये तो 1000 टिकिया मु जेहेतु करिछि एतरे लाभ रहउछि बड़ आकार 10,000 भी तार स्कीम रहिछि सेटा भी आपण करि परिबे जदि अर्थ नाही आपण पाखरे ताले 1000 कले भी एतरे लाभ अछि तेणु समस्त को अनुरोध करूछि कुकुडा चाष रे निश्चित भाव रे लाभ रहिछि हमर तेणु कुकुडा चाष कले बहुत बढ़िया लाभ रही प्रथम जहाँ इन्वेस्टमेंट करेंगे प्रथम इन्वेस्टमेंट कला परवर्ती समय निश्चित भाव प्रॉफिट आसी तेणु आप बहुत बढ़िया कुकुडा चाष करते चाषी भाई मानू किसी इनफर्मेशन देती से कुसुमपदा तरफ आपको अनेक अनेक धन्यवाद नमस्कार आम वीडियो आप किपरि लगिला कमेंट बॉक्स में लिखतु जदि आम वीडियो आपको भल लगी था तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करूँ धन्यवाद जय किसान।